इन भी लोगों को बुखार की समस्या हो जाती है, सूखी खांसी होती है, कभी कभी पानी के जैसा पतला बलगम भी निकलता है, सांस बहुत जल्दी जल्दी चलता है, बुखार होता है, सर में दर्द होता है, पसीना चल जाने के बाद भी बुखार में कमी नहीं होता है। तो वैसे कंडीशन को ठीक करने के लिए होम्योपैथ में बहुत ही शानदार मेडिसिन है फेरमफॉस। फेरमफॉस का प्रयोग टैबलेट में बायोकेमिक में 12x 4 गोली सुबह, 4 गोली दोपहर, 4 गोली शाम में करने से धीरे धीरे करके यह लक्षण ठीक हो जाता है। बहुत ही शानदार मेडिसिन है।